दुबई और सऊदी अरब में अगर आपकी रिहाइश है तो एक ऐप से 60 दिन के अंदर 2 लाख रुपए कमा सकते हो। किस तरह से पहले सबूत देखें, इधर लेकर आइए कैमरा जी, यहाँ पर फोकस करना, फोकस कीजिए। ये देखिए 2,04,420 रुपए सामने मौजूद है। ये एक ऐप है, ये एक ऐप है। ये ऐप कहाँ से मिलेगी आपको? आपने चला जाना है गूगल के अंदर, यहाँ पर लिख रहा है decoratespaceio.com। ये याद रखिएगा, आपको स्पेस लाजमी देनी है। दोबारा देख लें, decoratespaceio.com। ये लिख के आप सर्च करेंगे, टॉप पर आपको साइट मिल जाएगी। ग्रीन रंग का इसका ये नजर आ रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है decorate.com। ये इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद 1.5 मिनट वेट कीजिए और ये पहली ऐप मौजूद है। यहाँ पर क्लिक करें, आप ऐड आएगा, ऐड को आपने नजरअंदाज करना है। यहाँ पर 1.5 मिनट के बाद इस ऐप को आप इंस्टॉल कीजिए, पॉपअप आ जाएगा। सर 2 महीने ना सही, आप 3 महीने लगा लें, 2 लाख रुपए कम इनकम नहीं है। ये दुबई और सऊदी अरब के अंदर बहुत ज्यादा शानदार काम करती है। आइए आप भी कमाना शुरू कीजिए।